क्या आप भी अपने वीडियो के पीछे से वॉल्यूम हटाना चाहते हो, नॉइस आती है वीडियो के पीछे? तो चलते पहले ये डाउनलोड करना है आपको वीडियो टू ऑडियो ऐप। इस पे डाउनलोड करने के बाद में जो वीडियो उसका ले लेना है और उसको ऑडियो में कन्वर्ट कर लेना है। तो मैंने कर लिया इस वीडियो को ऑडियो में कन्वर्ट, इसमें कुछ भी नाम देकर, ताकि आप समझ सको कि ये वीडियो मैंने ऑडियो में करा है। तो इसको मैंने कर लिया ऑडियो में। अब चलते हैं क्रोम पर, यह ऑडियो हो चुकी है। अब क्रोम पर जाने के बाद में क्रोम पर आ जाते हैं। क्रोम पर आने के बाद में सबसे पहले आपको करना है ऑडियो पोस्ट अबाउट पोस्ट कार्ड ये लिख कर, और यहाँ पर पहली लिंक पर दबाना है। दबाने के बाद में आपको चलते अब आगे, और नीचे आता है माइक वाला ऑप्शन, इस पर दबाना है। इस पर दबाने के बाद में यहाँ पर लिखा है फाइल मतलब कि फाइल पर जाना है, और यहाँ कर ऊपर 3 ऑप्शन आएंगे। ये देखो, ऑडियो में कन्वर्ट कर रहा था आपने, ऑडियो में जाना है और डाउनलोड